हर 3-4 रोज बाद रेनॉल्ड टेरेसेंट पोर्टो प्रिंस के हवाई अड्डे के पास मौजूद कैन की माई गेट के खेमे में आकर तजावीज़ व खतूत पर मुश्तमिल ये डब्बा खाली करते हैं। हेटी में आने वाले तबाहकुन सिलसिले के 1 साल बाद भी लाखों लोग अभी तक खेमों में ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। ऐसे में मायूसी बढ़ रही है जो बाज़ औक़ात इन खेमों में पुरतशद्दुद रवैयों का सबब बनती है। आलमी इदारा हिजरत के कम्युनिकेशंस डायरेक्टर लियोनार्ड डॉयल ने इन खेमों में तजावीज़ व खतूत के डब्बे रखने का मशवरा दिया। एक खबर को उन खेमों में अफवाह बनते देर नहीं लगती। यहाँ फसाद हो सकता है, लोग जख्मी हो सकते हैं, जबकि जगह भी जलाई जा सकती है। लिहाजा ऐसे में मुफीद और काबिल एतमाद खबरें हासिल करने की जरूरत थी ताकि उन्हें बताया जा सके कि उनके लिए फायदेमंद और नुकसानदेह अनासर क्या हैं। शुरू में ये समझा जाता रहा कि तजावीज़ का डब्बा लोगों की उम्मीदों को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। लिहाजा सबसे पहला डब्बा तजुर्बाती बुनियाद पर पोर्टो प्रिंस के करीब तरीन इलाके सिटी सोलेल में रखा गया और चंद ही दिनों में इस डब्बे में 900 के करीब खतूत डाले गए। So that kind of blew us away really, and we realized there's something here that we didn't realize. There's a frustration in the हमें इतने मुस्बत रद्द अमल की तवक्को नहीं थी। लोग मायूस थे, लेकिन अब उन्हें एक ऐसा जरिया मिल गया था जहां वो अपनी आवाज बुलंद कर सकते थे। ज्यादातर खतूत पर लोग अपने मोबाइल नंबर दर्ज करते हैं। आलमी इदारा हिजरत इन नंबरों पर खत मिलने की रसीद बजरिया SMS भेजता है। आलमी इदारा हिजरत के डॉयल का कहना है कि बाज़ औक़ात चंद खतूत का रोज़मर्रा ज़िंदगी से कुछ लेना देना नहीं होता, जैसा कि लोग कहते हैं कि वो शौहर या बीवी की तलाश में हैं, या फिर ये कि उन्हें अमेरिका का वीज़ा चाहिए, मगर ज़्यादातर अपने बुनियादी मसाइल सामने लाते हैं, जैसा कि किसी को नए खेमे की ज़रूरत है या कोई अपने बच्चों को स्कूल भेजना चाहता है। ज़लज़ले से पहले 48 साला एमोनॉयल जर्मे तामीरात के काम से मुंसलिक थे। उन्होंने अपने खत में रोजगार में मदद की दरख्वास्त की थी। ज़लज़ले से पहले मेरे पास मुलाजमत थी जो ज़लज़ले के बाद ख़त्म हो गई। अब मेरे पास करने को काम भी नहीं और पैसे भी। डॉयल ने एमोनॉयल को समझाया कि वो नताइज के हवाले से कोई वादा नहीं कर सकते। ये तजावीज़ व खतूत इत्तला देने का एक जरिया है और शायद इसके जरिए एक दिन उनके मसले का हल निकाला जा सके। जब आप खत लिखते हैं तो हमें इसे हुकूमत, आलमी अदारा हिजरत और अक़वाम मुत्तहिदा तक पहुँचाते हैं ताकि वो आपकी मुश्किलात जान सके। जितने खत आप लिखेंगे उतना ही उन्हें आपके मसाइल का इदराक होगा और वो आपकी मदद कर सकेंगे। इन खतूत की दर्जाबंदी ज़रूरत के मुताबिक की जाती है, फिर उन्हें डेटाबेस में डाला जाता है जिस तक दीगर मदद करने वाली और हुकूमती तंजीमों की रसाई होती है। डोयल हेटी के लोगों को जमहूरियत पसंद रवैया सिखाना चाहते हैं ताकि वो लोग अपनी आवाज़ बुलंद कर सकें जिन्हें अरसे से नज़रअंदाज किया जाता रहा है। एक कम्युनिटी में आप जितना ज्यादा आवाज उठाएंगे उतना ही आपकी बात सुनी जाएगी और जमहूरियत ऐसे ही काम करती है। डोयल का ख्याल है कि इस तरह से आलमी तंजीमें भी अपना तरीक़ाकार बदल सकेंगी और जिन लोगों को वाकई मदद की ज़रूरत है उन तक मदद की फराहमी ज़्यादा बेहतर तरीके से मुमकिन बनाई जा सकेगी। जेफ्स वाइकॉट के साथ मदीहा अनवर, उर्दू VOA।